बहुत से पेशेंट को टिनाइटस की प्रॉब्लम होती है, जिससे कि कान से आवाज़ आना या कान में दर्द रहना या सुनने में किसी तरह का परेशानी होना, और किसी किसी का कान भारी लगता है या कान जैसे लगता है उसमें पानी चला गया हो। तो इसके लिए मैं आपको एक एक्सरसाइज बताने वाला हूँ जो कि आपको योगा में ये इंक्लूडिंग है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ देगा। जैसा कि आपको ये कान का नीचे वाले भाग को नीचे की ओर खींचना है, यानी पुल करना, और ऊपर वाले भाग को ऊपर की ओर खींचना है। ओके, फिर इससे 10 बार नीचे और 10 बार ऊपर, फिर ये पीछे की तरफ खींचना है। और यहाँ पे एक ट्रैगस वाले भाग, ये इसे ट्रैगस बोलते हैं इस पोर्शन को, इसको हम बाहर की ओर खींचेंगे। फिर ये दोनों फिंगर लेना है, ये दोनों फिंगर की सहायता से हम इसको मूवमेंट करेंगे, घुमाएंगे राउंड वाइज राउंड। ओके, फिर ये दोनों हाथ की सहायता से, हैंड की सहायता से ये बंद करेंगे, फिर क्लोज करेंगे, ओपन करेंगे, क्लोज करेंगे।